हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं आपका अपना राकेश कुमार जरियाल। न्यू ब्लॉग चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अभी मैं तैयार हो चुका हूँ नहा धो के, कपड़े पहन लिया है, बैग टांग लिया पीठ पे। तो आज जा रहा हूँ मैं भाई जसूर। तो जसूर इसलिए जा रहा हूँ भाई, बाइक लेके जा रहा हूँ। बाइक की सर्विस हो चुकी है करवाने वाली, कम से कम 1 साल हो गया है। तो 1 साल के बाद बाइक को ले जा रहा हूँ सर्विस सेंटर वर्कशॉप में जसूर। तो वहाँ पे उसका कराएंगे मेंटेनेंस। तो चलते हैं भाई, मैं जा रहा हूँ और साथ में जा रहा हाशिद। तो देखते हैं भाई वहाँ जाके, आज एतवार है, पता नहीं वर्कशॉप खुली है या बंद है, ये तो पता वहाँ पे जाके ही लगेगा। तो हाशिद भाई बहुत दिनों से बोल रहा था पापा इसका जो है सर्विस करवाएंगे। तो भाई टाइम ही नहीं मिल रहा था, क्या करें। तो आज बहुत दिनों बाद टाइम मिला है, घर के काम ख़त्म होते नहीं हैं। तो आज चलते हैं फिर जसूर। तो बस अब यही वो बाइक है जिसकी हम सर्विस करवाने के लिए आज जसूर जा रहे हैं। तो 1 साल हो चुका इसको सर्विस कराए हुए। तो अभी जाएंगे जसूर, उसके बाद कराएंगे इसकी सर्विस। तो ये है भाई खासियत, ये गाड़ी है। अभी हम रोड पे खड़े हैं, तो अभी हम जाने के लिए तैयार हैं। तो अभी जा रहे हैं भाई साहब हम जसूर। तो वो सब अभी पहुंच गए हैं एटीएम में, यहाँ से कुछ पैसे निकालेंगे। पहुंच चुके हैं पेट्रोल पंप पे। तो अभी भाई पेट्रोल डाले हैं, इसमें देख सकते हैं। ये है भाई साहब जो पेट्रोल डाल रहे हैं, 96.03 पर लीटर। तो भाई हम पहुँच गए हैं सर्विस सेंटर वर्कशॉप जसूर में। तो अभी यहीं पे करवाएंगे इसकी सर्विस। आजा या। तो ये है भाई सर्विस सेंटर। हेलो भाई, आप देख सकते हैं वर्कशॉप के अंदर पहुँच गए हैं। तो अभी तक दूसरी गाड़ियों का मेंटेनेंस चल रहा है। अभी जो है तो हमारा नंबर नहीं आया, जैसे हमारा नंबर आएगा हम अपनी बाइक लेके अंदर आएंगे। हेलो भाई, शुरू हो गई बाइक की सर्विस। इंजीनियर ने इसको ठीक रिपेयर करना शुरू कर दिया है। ऐसा देखो, शोरूम में देख सकते हैं अलग अलग मॉडल की अलग अलग गाड़ियाँ हैं। तो देखो ये है अंदर का पोर्शन। यहाँ का मैनेज सकते हैं। तो लास्ट फिनिशिंग हो रही है, बाइक की धुलाई होगी इसकी। भाई साहब कितने टाइम के बाद इसकी सर्विस करवानी चाहिए? 25 महीने कितने? 2500-3000 के बीच में। अच्छा, तो अभी होगी, तैयार होगी नहीं अभी ये? तो अभी इसमें क्या क्या प्रॉब्लम थी भाई साहब? थी कुछ प्रॉब्लम इसमें? नहीं, कुछ ठीक थी है ना? चलो ठीक है भाई। तो भाई साहब इंजीनियर हैं ये वर्कशॉप के। तो इन्होंने भाई इसका जो है मेंटेनेंस किया है, बता रहे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बिल्कुल सही है भाई। तो देख सकते हैं अभी वॉश हो रही है ये। तो लास्ट काम बचा है इसका अभी, इसके बाद ये बाइक तैयार हो गई भाई सर्विस। ये भी सर्विस सेंटर का एरिया।
वर्कशॉप का। तो ये है भाई साहब जिन्होंने भाई बाइक की सर्विस की है। तो भाई साहब क्या नाम है आपका? कार्तिक। कार्तिक। कार्तिक कितने टाइम से काम करें आप यहाँ पे? 4-5 साल हो गए। 4-5 साल हो गए हैं। तो वही बहुत अच्छी सर्विस की है भाई साहब ने, बहुत अच्छे ढंग से वॉश किया है गाड़ी को। तो अभी उन्होंने बताया कि आप ये नेक्स्ट सर्विस लेके आना, मैं ही करूँगा भाई। तो भाई इसमें कुछ प्रॉब्लम, ज़्यादा माइनर प्रॉब्लम तो नहीं थी? नहीं नहीं भाई, ठीक है ना? चलो ठीक है भाई, थैंक यू, बहुत धन्यवाद आपका। ठीक है। ओके भाई। तो इसके बाद अभी मैं पहुंच गया वही नर्सरी में। तो नर्सरी में देख सकते हैं ये तरह तरह के फूल हैं, यहाँ पे पौधे हैं, छोटे छोटे पौधे हैं भाई, ये देखिए। हर एक पौधे का अलग अलग रेट है भाई, 100 से लेके 200 से लेके 1500 2000 तक का पौधा है भी यहाँ पे, ये देख सकते हैं। काफ़ी कस्टमर आए हुए हैं ये जड़े ना, ये ज़्यादा पानी नहीं मांगते ना, बाकी पता नहीं यही बोलते हैं, ये पानी क्या मारते हैं। ये हाँ दो ये 200 रुपये है। हाँ दो इन्हें भी बोलते डफन गमले चलाने अंदर रखो, रखो कमरे अंदर रखो, ये भी काफ़ी। अच्छा सर जी, यहाँ पे सस्ता सस्ता पौधा कितने का और महंगा महंगा कितने का है? महंगे तो बड़े महंगे होंगे, बड़े बड़े पौधे हमारा 10,000 का पौधा। अच्छा आपके पास यहाँ पे नर्सरी में ना? 10,000। वो ये बोनसाई 2,000 रुपये का। हाँ, बहुत अच्छा ब्रांड रखा हुआ आपने यहाँ पे। प्लांट तो सर अभी बनना है, अभी तो फूल पौधे अभी आने हैं। और अच्छा, और आएंगे अभी? बारिश का दौर चला हुआ है ना। अच्छा अच्छा, पुणे महाराष्ट्र से आते हैं ना फूल, हाँ जी। अभी आने थोड़ी देर बाद। हाँ, बहुत अच्छी नर्सरी है आपने बनाई हुई, अच्छे पौधे हैं। यूट्यूब पे मेरी फिल्में देखना। अच्छा आपकी जनक नर्सरी लिखा होगा ना। हाँ जी हाँ जी। देखना, 3 फिल्में बनी हुई मेरी। अच्छा, ये इसी हाँ, इसी नर्सरी की है? इसी की, हाँ। ठीक है, मैं देखूंगा आपको। यूट्यूब में देखना ना, उसमें डाल देना आप जनक नर्सरी। ठीक है ठीक हाँ, है अपने आप आ जाएगी। ठीक, ओके सर, थैंक यू। ये चंडीगढ़। तो दोस्तों अभी थोड़ी देर में मैं पहुंचूंगा घर। तो ये देखिए, आज ले आया मैं पौधे, अभी भाई इनका लगाने का काम करूंगा, इनको लगाऊंगा गमलों में। तो ठीक 10 मिनट में घर पहुंच जाऊंगा। तो खाना खुना खाएंगे, कपड़े कपड़े उतारेंगे, तो उसके बाद जो अगली कार्रवाई शुरू होगी। तो हेलो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।